Today we will discuss Wandering Singers. The poem entitled Wandering Singers has been extracted from the volume entitled The Golden Threshold, which is given by Sarojini Naidu. In 1905, this poem is a set to the tune of the song sung by the bard or Wandering Singers of India. Let us know what is in this poem. The Wandering Singers form a community, a society in themselves. Their songs are not meant to for any person in particular, but for the entire community of the city, of town, through which they pass. यहाँ पे यही कहने का मतलब है आपके पोएट का, यानी जो वॉन्डरिंग सिंगर है, घुमक्कड़ गायक जिसे बोलते हैं हिंदी में, स्वयं में एक समुदाय या समाज निर्मित करते हैं और जो गीत उनका द्वारा गाया जाता है किसी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं गाया जाता है, बल्कि शहर या कस्बे के संपूर्ण समुदाय के लिए वो होते हैं जहाँ से वे गुजरते हैं. नेशनल, रिलीजियस, प्रोविंशियल, रेशियल, कास्ट, प्रेजुडिस डो नॉट डिवाइडेड देम फ्रॉम देयर फेलोमेंस. यानी कि ये जो धार्मिकता और प्रांतीयता, नस्ल, जाति, सब पक्षपात जो है उनके समानुओं से उनको अलग नहीं कर सकता है. और आगे कुछ और चीज़ें इंक्लूड की गई हैं. द वॉन्डरिंग सिंगर्स मेक द कॉमन मैन कॉन्शियस ऑफ देयर कल्चरल हेरिटेज टू कीप अलाइव लोकल एंड नेशनल लेजेंड्स. और आगे थोड़ी सबसे लास्ट में आपकी पोएटिस प्रेजेंट करती है कि दे हैव नो ड्रीम ऑफ द फ्यूचर, दे रिमेन्स इन प्रेजेंट, दे डू नॉट हैव एनी रिग्रेट फॉर द पास्ट एंड होप फॉर द फ्यूचर. कहने का मतलब यहाँ कहते हैं कि भविष्य से उनका कोई स्वप्न नहीं होता है और वे वर्तमान में ही रहते हैं. अतीत के लिए पश्चाताप नहीं करते हैं, रिग्रेट नहीं करते तथा भविष्य के लिए आशाएं भी नहीं रखते हैं. नाउ कम टू द पॉइंट, कम टू द स्टेंजा. वेयर द वॉइस ऑफ द विंड्स कॉल आवर वॉन्डरिंग फीट through echoing forest and echoing street, with lutes in our hand, ever singing we roam, all men are our kinder, the world is our home. यहाँ पे देखिए, where the voice of the wind call us wandering feet. The meaning of this line is the wandering singers have no destination and home, hence they go wherever the wind invites them to go. The wandering singers' feet obey the call of the wind, they are free to go wherever they like. घुमक्कड़ जो नायक होते हैं उनका कोई मंजिल तथा घर नहीं होता है, इसलिए वे वहीं चले जाते हैं हवा जहाँ उनको आमंत्रित करती है. और गायकों के कदम हवा की पुकार को ही सुनते हैं, उसी का कहना मानते हैं और जहाँ चाहे जाने के लिए वो क्या है, फ्री है, स्वतंत्र है. और दूसरी लाइन देखिए, थ्रू इकोइंग फॉरेस्ट एंड इकोइंग स्ट्रीट, द वर्ड एक्सप्रेस they pass through the forest and streets of town and cities, and both forest and town resounds with their song. वे जंगल तथा कस्बों तथा शहरों की गलियों से गुजरते हैं, जंगल एवं कस्बों दोनों को अपने गीत से प्रतिध्वनित करते हैं. विद ल्यूट्स मीन्स विद ल्यूट रोम तक है ना. और फिर देखिए, विद ल्यूट्स इन आवर हैंड्स एवर सिंगिंग वी रोम. यहाँ से यहाँ तक की मीनिंग है, with their musical instrument in their hands they always keep on singing and wandering. और जो है अपने संगीत उपकरणों को हाथ में लेकर, ल्यूट उनका जो संगीत का उपकरण है उसके लिए एक्सप्रेस किया गया है ना, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के लिए, वो अपने हाथ में लेकर हमेशा गाना तथा भ्रमण करना जारी रखते हैं. रोमेंस भ्रमण करना, वांडरिंग करना. और देखिए, ऑल मैन आर आवर काइंडर, द वर्ल्ड इज़ आवर होम, दे हैव यूनिवर्सल लव इन देयर हार्ट. हार्ट है ना, अपने हृदय में उनके लिए सर्वव्यापक प्रेम होता है. कहने का मतलब हाँ, सर्वव्यापक प्रेम होता है, यानी कि सभी उनके लिए बराबर होते हैं. काइंडर एक्सप्रेस टू द रिलेटिव्स, रिश्तेदार होते हैं सभी उनके. द वर्ड होम, और वर्ड क्या उनके लिए होता है, दे हैव यूनिवर्सल लव इन देयर हार्ट, उनके हृदय में सर्वव्यापक प्रेम होता है. सभी संसार उनका पूरा संसार का है और सभी व्यक्ति उनके रिलेटिव्स होते हैं. कम टू नेक्स्ट. आर लेज आर ऑफ सिटी whose lustres is said, the laughter and beauty of women long dead, the sword of old battles, the crown of the old kings, and happy and simple and sorrowful things. यहाँ पे देखिए, आरलेज, यहाँ पे आरलेज आर द सिटीज़ whose lustres is said. यहाँ पे क्या कह रहा है, दे सिंग ऑफ सिटीज़ विच हैव लॉस्ट देयर ओल्ड ग्लोरीज. वो उस शहरों के बारे में गाते हैं जो अपना पुराना यश खो चुके हैं. लस्टर मीन्स ब्राइटनेस, ग्लोरी, फेम है ना, चमक. और सेड मीन्स जो खो चुके हैं, टू लेट फॉल है ना, टू कास्ट ऑफ. और आगे देखिए, द लाफ्टर एंड ब्यूटी ऑफ वेमेन लॉन्ग डेड,
The meaning of this line is they sing of the beauty and joys of women who have been dead for a long time. वे उन स्त्रियों के सौंदर्य तथा आनंदों के बारे में गाते हैं जो काफ़ी समय पहले मर चुकी हैं, है ना. लाफ्टर, जॉय एंड प्लेजर, आनंद तथा सुख. और आगे देखिए, द स्वॉर्ड ऑफ ओल्ड बैटल्स, द क्राउन्स ऑफ ओल्ड किंग्स, क्राउन ऑफ ओल्ड किंग. दे सिंग ऑफ ओल्ड बैटल्स, किंग एंड वॉरियर. वे पुराने युद्ध, राजाओं तथा योद्धाओं के बारे में गाते हैं. एंड हैप्पी एंड सिंपल एंड सोरोफुल थिंग्स. यहाँ पे देयर थीम्स आर, उनकी थीम्स कैसी है, सिंपल है. समटाइम्स दे आर हैप्पी, कभी कभी गाते समय वो खुश हो जाते हैं. एंड एट अदर टाइम्स सोरोफुल, और कभी कभी गाते समय वो दुख से भर जाते हैं. What hopes shall we gather? What dreams shall we sow? Where the wind call our wandering footsteps we go. No love bids us tarry, no joy bids us wait. The voice of the wind is the voice of our fate. यहाँ पे what hope shall we gather? What dreams shall we sow? कहने का मतलब देयर द नॉमेडीज़ के लिए क्या है, नॉमेडिक लाइफ है ना, जो घुमक्कड़ों का जीवन उनके लिए एक्सप्रेस किया है. देयर नॉमेडिक लाइफ प्रिवेंट्स देम फ्रॉम मेकिंग प्लान्स एंड hopes for future. They cannot have the dreams of the brighter and the happier time. भ्रमणकारी जीवन उनको भविष्य के लिए कोई योजनाएं अपने लिए नहीं बनाते हैं, है ना, ना आशाएं ही पोषित करते हैं, और उनको ऐसा करने से रोकता है. वे प्रसन्न जीवन का स्वप्न भी नहीं देखते हैं. और देखिए, वेयर द विंड कॉल्स आर वांडरिंग फुटस्टेप वी गो. और क्या कह रहे हैं कि दे मूव अलॉन्ग इन ओबीडियंस टू द कॉल ऑफ द विंड. हवा की पुकार का आज्ञा पालन करते हैं, जहाँ भी हवा उनकी पुकारती है वो उधर ही चल देते हैं. और नो लव बिड्स अस टरी टू जॉय बिड्स अस वेट. और क्या कह रहे हैं, दे हैव नो रिलेशंस, फ्रेंड्स, वाइफ्स, कोई नहीं होता उनके, है ना, टू डिटेन देम वन प्लेस, हैव नो एक्सेप्शन ऑफ सम पर्टिकुलर प्लेजर एट एनी वन प्लेस. यानी कि उनके लिए एक स्थान पर रुकने के लिए कोई रिश्तेदार, मित्र, पत्नी इत्यादि नहीं होते हैं. वे किसी एक स्थान पर किसी विशेष आनंद की अपेक्षा नहीं रखते हैं. और यहाँ पे टैरी का मतलब है स्टॉप, वेट करना, रुकना या इंतज़ार करना है. द वॉइस ऑफ द विंड इज़ द वॉइस ऑफ आवर फेट. और क्या कह रहे हैं, द विंड ब्लोज wherever it likes. Similarly, the wandering singers wander wherever they want. हवा अपनी इच्छा से बहती है ना, जिधर भी वो चाहती है, उसी तरह से घुमक्कड़ गायक जहाँ चाहे विचरण करते रहते हैं.